लाइट चालू करो, खड़े भाई खड़ा वेट मैम, थोड़ा सा आगे आ जाइए। मैम लो किया मैम सेंटर मैम लुक सेंटर, मैम सेंटर सेंटर लुक सेंटर मैम, मैम लुक सेंटर थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। सब लोग आ जाओ एयरपोर्ट पे, एक सेकंड लुक सेंटर से सर लुक किया सेंटर, सर सेंटर लुक मुंडे नीचे कर, थोड़ा चेन डाउन कर दीजिए, चिल डाउन लुक लुक सेंटर बोथ ऑफ यू। सेंटर लुक सर लुक किया सेंटर सेंटर लुक सेंटर फोटो मार फोटो मार प्रथम थैंक यू working with Suraj. It was a super fun experience and he's amazing. He's really sweet and I think Kabrasha bhi pehla soon tha, but I'm sure in his screen presence dekh ke aisa lagta nahi raha hai ki ye kahi baat kar rahe hain. So that's about the song thing. Everyone was good. It was lovely working with you, Suraj. Thank you so much for giving me this opportunity. And yeah, so that's about the song. Apart from this, I have been doing a couple of projects and there's a couple of things in the pipeline. There's a web show, there's a web film that's about to release very soon. So yeah, that's about me. Yeah, my recent web series. So I have done a couple of things that are out on Jio Cinema. एक तो फर्स्ट एक फैंटेसी का एक एपिसोड था, उसके बाद एक मेरी वेब सीरीज ऑलरेडी आ चुकी है कॉल हेलो दद्दू एंड ऑल, बस अब दो तीन चीजें आनी बाकी है, सो आई विल कीप एवरीवन पोस्टेड अबाउट दैट। थैंक यू सो मच जीनल, इट्स ऑलवेज प्लेजर वर्किंग विद यू। सो गाइस हाय, आप लोग यहाँ पे हैं, सो मैं चाहूंगा कि एक नया गाना जो हम लोग म्यूजिक बॉक्स के साथ ही ला रहे हैं, म्यूजिक वीडियो इज इन द पाइपलाइन इन दिस मंथ ओनली वी शूटिंग, सो वी आर गोना प्रेजेंट यू द सॉन्ग एंड वी वुड लव योर रिलीज ऑफ कोर्स, सो आई विल जस्ट प्ले वेयर इट गोस। एक सेकंड ना कलुआ को समझा लो, किसी दिन मार लो, लुक किया ऑल ऑफ यू, लुक किया लुक सेंटर है मैम, लुक सेंटर हो
ओके सो हाई, दिस इज अद्विका शर्मा एन एक्ट्रेस एंड मॉडल. तो मैंने ये सॉन्ग देखा, सूरज मेरा दोस्त है, उसने जब मुझे लिंक भेजा मैंने देखा सॉन्ग, तो उसने बहुत अच्छा डायरेक्ट किया है और ओशो के थ्रू उसने कुछ जो भी अपनी चीज़ें बोली हैं. और मैंने उसका वर्क देखा, मैंने उसको रियली अप्रिशिएट किया कि यार तुमने बहुत अच्छा काम किया है. और हम लोग साथ में भी, मैंने बोला कि मुझे तुम्हारे साथ काम करना है, फिर हम लोग साथ में भी एक सॉन्ग करने वाले हैं. और म्यूज़िक बॉक्स की तरफ से उसने ये लॉन्च किया है, तो मैं चाहूँगी कि आप सब लोग ये ज़रूर देखें. और उसने बहुत अच्छा काम किया है, रियली अप्रिशिएट एंड थैंक यू सो मच. जैसे आपने कहा कि एक गाना करने वाले हैं, आप उनके साथ में अगर गाने के बारे में कुछ बताएं कि क्या? हाँ, ये अघोरा करके सॉन्ग है जिसमें मैं उनके साथ एज अ लीड करने वाली हूँ और ये फरवरी में रिलीज़ हो जाएगा. सो या स्टे ट्यून्ड. थैंक यू. Because see, I have been a follower of Osho. I mean, of course, I have attended some of his events. But मैंने पहले तो उसकी books पढ़ी हैं काफ़ी. He wrote a brilliant book on Krishna, Lord Krishna. तो I think personally कि जो यहाँ का youth है, they should know more about Osho. So that's why I made this song. And this song is a part of an album which I made, Hindu Hustle करके. So Hindu Hustle, of course, सारे धर्म जाति, I am not discriminating, but I want people to know the real hustle, and I want Hindi hip hop to grow. I don't want, of course, I love Punjabi songs or sab aare, but I personally want Hindi hip hop to grow and Hindi hip hop to flourish. So that is my aim, sole aim, or that is the aim of my album Hindu Hustle. Usme maine abhi Aghora bhi banaya, which is coming January, and I've made Parshuram. Parshuram is a, you know, whole new, because our team, my team, we are you know, mixing. We are mixing the tracks in a way ki hip hop aur uske baad jo sanatan culture hai usko hum cha rahe hain waisa. So I'm promoting that. Also jaise aapne kaha ki back to back songs aa rahe hain, lekin jo hindu culture hai uske upar zyada, jaise aapne sanatan ke upar bana rahe hain, uske piche ki kya thought process hai, agar us bare mein kuch bataye. Thought process ye hai, abhi tak sirf bhajan aur suna hai. Yeah. Bhajan matlab it should be cool na. I personally think ki religion should be cool. So I'm trying to make that, ki make the Hindu religion, Sanatan religion, a bit cooler so that youth will follow it more. So yeah, I'm trying to do that. Talking about your journey, jo aapne as a producer start kiya hai, yeah. Punjabi cinema mein produce kiya hai, to thoda sa bataiye aapki journey ke bare mein, whose idea was it to do a rap song and okay, idea in the industry I came because of my mother only. So my mother is a producer, film producer, and we've been hustling since 10 years. So we made two feature films, हम लोगों ने बनाई है, एक serial बनाया है. तो of course उनके साथ मैं कर रहा हूँ काफ़ी time से, मेहनत कर रहा हूँ, छोटे बड़े काम भी किए हैं industry से related. तो एक passion तो था ही. I am an artist, I used to perform in my college and all, say as a singer. So I write, so I was, it was meant to happen, I thought. So yeah, I started rapping then. Also talking about your association with Music Box, kya kehna chahenge, kaisa association raha? Music Box experience working with I personally, I have a very small banner also, Mahakal Records, Mahakal Motion Pictures, to main chala hi raha hu 10 saal se as a CEO. But Mahakal Records humne naya start kiya tha, but I really like Mahak and unki jo team hai, तो उनका जो काम है, वर्क एथिक्स इज़ वेरी गुड, एंड आई थॉट कि दिस वुड बी अ बिग लॉन्च रादर देन मी. आपको बड़ा काम करना है तो मिलके ही करना चाहिए. तो फिर हमने कोलैबोरेट किया, और अभी हम हिंदू हसलर भी, हमारा शूट जो है इसी मंथ है, मंथ एंड में है, तो वो भी हम लोग अभी रिलीज़ करेंगे फेब में. तो हिंदू हसलर इज़ अ ट्रैक विच महक एंड मी, वी बोथ लाइक इक्वली, एंड शी इज़ ऑल्सो इन दैट ग्राफ, वर्किंग इन दैट ग्राफ. सो या ऑफ कोर्स द कोलैबोरेशन विद महक एंड म्यूज़िक बॉक्स इज़ वेरी गुड. So how was your experience as an actor, and क्या कहना चाहेंगे rap song का experience कैसा रहा, क्योंकि अब तक जो produce किया आपने, as a rapper क्या कहना चाहेंगे? As a rapper तो I'll say, as a artist, as a rapper, this is my first ever song, but I know that I have a bundle of songs, I have a bundle of pretty much everything right now, and I'm trying to you know, I'm trying to convert hip hop into something new. So we are hip hop R&B, हम लोग मिला के चल रहे हैं. बेसिकली पीपल आर मेकिंग हिप हॉप, बट दे आर मेकिंग इट वल्गर. हिप हॉप शुड बी इंस्पिरेशनल, शुड बी अ बिट रिलीजियस, आई थिंक. सो या, इट शुड बी कूल दैट वे. एज अ रैपर, हु इंस्पायर्स यू? एज अ रैपर, आई लाइक डिवाइन वेरी मच. ही इज़ द पोस्टर चाइल्ड ऑफ हिंदी हिप हॉप राइट नाउ. सो आई लव दैट गाय, आई मेट हिम वंस,
other rappers okay, I like, but I support Hindi hip hop, so yeah, I would say Divine is my favorite. Then my inspiration for rapping is 50 Cent. I just love that guy because अभी आया भी था 50 Cent मुंबई, तो मैं बचपन से ही उसके गाने सुन रहा हूँ, तो वो ही इज माई मेन इंस्पिरेशन फॉर रैपिंग आई वुड से. लवली गाय. इन फ्यूचर कोई कोलैबोरेशन देख सकते हैं डिवाइन आपका? या आई एम ट्राइंग ऑफ कोर्स दे लिसनिंग सो आई हैव अ ट्रैक रेडी फॉर देम. अघोरा में आई एम कोलैबोरेटिंग विद अ बिग रैपर, सो होपफुली आई विल से दैट सून. सो या रिस्पॉन्स इज प्रिटी गुड. मतलब मैंने तो ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था, क्योंकि अभी मैंने अपने लेवल से दूसरे आर्टिस्ट के गाने निकाले, बट मेरा खुद का आई वॉज स्केप्टिकल. सो बट रिस्पॉन्स इज प्रिटी गुड, आई लव इट एंड आई एम सेटिस्फाइड विद द रिस्पॉन्स जिस हिसाब से का. एंड आई यूज ओशोज वॉइस ऑल्सो, सो आई थॉट कि इट बी समथिंग एज अ गुड लक चार्म, सो इट्स वर्किंग. सो या दिस वॉज द होल आइडिया. आई यूजली मेक माई सॉन्ग्स बेस्ड ऑन द टाइटल. सो मैं पहले टाइटल सोचता हूँ, फिर उसके बाद वर्स लिखता हूँ, और उसके बाद ही ये करता हूँ. तो आई जस्ट से टू लाइन्स. सो 99 रोल्स रॉयस लाइक अ माउस शो डिविनिटी इन माई हैंड, लाइक अ माउस शो 99 रोल्स रॉयस लाइक अ माउस शो डिविनिटी इन माई हैंड, लाइक अ माउस शो आई एम अ डोप हुड पॉप रॉकिंग नेस्टी शॉक आई स्पिट ऑन द माइक लाइक ग्लोरितो. आई कुड परफॉर्म अघोरा दो इन अ बिट. आई लाइक अघोरा बिकॉज वो भोले पे है, और अघोरा गोज लाइक डमरू बजे कान में मैं डूबा उसके ध्यान में, नतमस्तक उसी के सम्मान में, वो मेरी शुरुआत वो ही मध्य वो ही अंत, देवों का देव जिसकी माया है अनंत. सो इट गोज लाइक दैट. थैंक यू सो मच. एंड कुछ कहना चाहेंगे जो ऑडियंस देख रही है उनके लिए क्या मैसेज होगा? राइट जस्ट ऑडियंस के लिए मैं यही बोलूँगा कि आई वुड लव, आई एम अ न्यू रैपर, बट ऑफकोर्स आई हैव अ बंडल ऑफ सॉन्ग्स एंड आई हैव अ फुल सी ऑफ सॉन्ग्स कमिंग आउट नाउ. म्यूजिक आई एम ट्राइंग टू मेक न्यू हिप हॉप न्यू इन इंडिया एंड आर होल टीम इज अबाउट हिंदी हिप हॉप एंड ऑफकोर्स पंजाबी ऑल्सो वी कोलैबोरेटिंग, हरियाणवी ऑल्सो. बट आई वुड से टू माई ऑडियंस दैट सपोर्ट मी एंड देन ऑफकोर्स आई विल मेक ट्रैक्स विच यू लव मोर. थैंक यू सो मच. ओशो के बारे में ऑलमोस्ट सब लोग जानते हैं, और म्यूजिक बॉक्स के लिए प्राउड मोमेंट है कि अभी तक आपने देखा होगा कि प्रोड्यूसर टर्न सिंगर्स हैं, और गली बॉय से जो से रैपर्स बने थे, बट ये फर्स्ट टाइम ऐसा सिचुएशन है जहाँ पे एक लॉयर है जो रैपर टर्न हुआ है. तो हमें एक प्राउड मोमेंट लग रहा है कि हमने प्लेटफॉर्म तो क्रिएट किया था अलग अलग टैलेंट्स को प्रमोट करने के लिए. सो दिस इज एक रेयर टैलेंट. हमने कभी सुना नहीं कि लॉयर था, जो हमने हमेशा सुना लॉयर होता है तो जो कोर्ट में जाके आर्ग्यूमेंट करता है. फर्स्ट टाइम कोई लॉयर है जो रैप कर रहा है और वो भी ओशो के बारे में बात कर रहा है. तो आई थिंक लोगों के लिए नई चीज़ है और लोगों को बड़ा अच्छा आनंद मिल जाएगा गाना सुन के. गाना बड़ा बेहतरीन हुआ है और म्यूजिक बॉक्स ने इसे रिलीज़ किया है. सो वंस अगेन आई टेल यू इट्स अ वेरी हैप्पी मोमेंट फॉर म्यूजिक बॉक्स टू रिलीज दिस सॉन्ग. ऑल्सो महेश जी के साथ आपकी क्या डिस्कशन होती है जब किसी भी गाने को आप लोग के साथ कोलैबोरेशन करने का प्लान करते हैं? म्यूजिक बॉक्स और महक जी का बात करें तो हमेशा म्यूजिक बॉक्स ने या महक जी का यही इंटेंशन रहा है कि नए नए टैलेंट को हम प्रमोट करें, उन्हें एक मौका दें ताकि लोगों के सामने आ जाए, ताकि लोगों के भी एक नया टैलेंट देखने सुनने मिले. दैट इज द ऑलवेज अवर ऑब्जेक्टिव. थैंक यू सर. थैंक यू सो मच. ओके, वो इस गाने की बधाइयां देना चाहते हैं जो महाकाल और म्यूजिक बॉक्स की तरफ से आया है. ये बहुत अच्छा गाना है और सूरज एज अ बींग रैपर बहुत अच्छा रैपर है. वेरी हार्ड वर्किंग गाना हमने सुना, वीडियो देखी, बहुत अच्छा लगा. जीनल में बड़ा अच्छा काम किया इसमें. पहले दिन से वीडियो बहुत पसंद थी हमें और गाना भी बहुत. और सूरज एक एडवोकेट होते सोते वो एक रैप इंडस्ट्री में आने की इतनी क्षमता रखते हैं, तो वो एक बहुत अच्छी बात है उनमें. और ओशो का ये जो टॉपिक लेके आए वो भी बहुत एक अलग चीज़ है. और लेट्स होप ये गाना बहुत अच्छा चले और आप सब लोगों का प्यार मिले. सो प्लीज जाइए, रील्स बनाइए और शेयर कीजिए. सपोर्ट अब. सबसे पहले तो म्यूजिक बॉक्स को और सूरज गौतम जी को बहुत बहुत बधाई कि आज ही उनका सूरज जी का पहला गाना रिलीज हो रहा है. और ओशो को पूरी दुनिया जानती है जिनको भगवान के रूप में माना जाता है. ओशो को संगीत के माध्यम से लाना और यूथ से फिर से कनेक्ट करना बहुत अच्छी बात है. और उसमें जिनल जी ने काम किया है एज ए ग्लैमर एक्टर्स, बहुत खूबसूरत बना है. मेरी शुभकामनाएं उनके साथ में.
और भारतीय संस्कृति सनातन जो चीज़ें हैं उन पर इस तरह के गाने आएंगे जो यूथ को कनेक्ट करेंगे। एक अच्छा मैसेज है जो लोग हमारे महापुरुषों के बारे में जान पाएंगे। धन्यवाद। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो जितने भी यहाँ लोग आए हैं एंड आप लोग सब, थैंक यू सो मच। एंड ही इज अ सिंगर ओसो एंड आर्टिस्ट एंड डायरेक्टर और या ओसो इज गुड बिकॉज हमने परसों रिलीज किया है आई थिंक, और परसों से अभी व्यूज इज गोइंग गुड। एक्चुअली लोग पसंद कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, इज वेरी नाइस। थैंक यू सो मच। इट्स गोइंग ऑलरेडी क्लोज टू अ मिलियन एंड आई एम पर्सनली थैंकफुल टू मैक बिकॉज हम लोग और ट्रैक्स बना रहे हैं, काफ़ी कोलैबोरेट कर रहे हैं। फीचर फिल्म इज कमिंग आउट इन सून, सो वी गोना रोल ऑन दैट। सो या इट्स प्रीटी गुड कोलैबोरेशन वी आर वर्किंग ऑन एंड वी आर प्राउड ऑफ इट एंड वी वुड लाइक टू थैंक यू ऑल फॉर द सपोर्ट। How was your experience working with Mehak? It's very good. I mean, I just directed it, produced it separately. But Mehak, I've seen her work. I've worked her with her now. So I've seen her production is a bit more professional. So it's good. It's good to learn from people. So I'm learning from her how to make the label better. So we are working on that. And I am working with Music Box only now. So we are like good family. Her team is pretty good. So yeah, we're making, coming out with many more tracks pretty soon. So yeah. सूरज जी के साथ collaboration करने का plan कैसे बना, उस बारे में कुछ बताइए। I don't know, he's my friend actually. So सूरज ने बोला कि मैंने कुछ गाने बनाए हैं, मैंने कहा ओके सुन लेते हैं। ऑफिस में म्यूजिक बॉक्स ऑफिस में आया एंड मैंने कहा ठीक है सुन लेते हैं। तो आई वॉज लाइक समथिंग डिफरेंट जब सुना, वो सो सुना एंड एक और गाना हिंदू असलर वो आने वाला है बहुत जल्दी म्यूजिक बॉक्स में। गाना सुनने के बाद एक अलग वाइब आई मुझे, हिप हॉप एक अलग कल्चर नज़र आया। या सो आई थॉट कि चलो जुड़ते हैं, रिलीज करते हैं गाना। सो महक जी, इसके अलावा क्या क्या अपकमिंग प्रोजेक्ट्स है अगर उस बारे में कुछ बताया? या अपकमिंग तो बहुत सारे हैं। अभी हमारी दुर्गा मूवी आ रही है जिस पर हम लोग शूटिंग बहुत जल्दी निकलने वाले हैं एंड और भी बहुत सारे गाने रिलीज़ होने वाले हैं। एंड अभी सूरज का ही गाना रिलीज़ होने वाला है एक और जिसका नाम है हिंदू असलर। थैंक यू सो मच। बहुत सारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं एंड महक, मी एंड महक वी अग्री ऑन द सेम आइडियाज एज आई टोल्ड अर्लियर कि यूथ के लेके हम लोग चाहते हैं यूथ को इंस्पायर करें एंड आई एम पर्सनली इंस्पायर्ड बाय हर वर्क बिकॉज हम लोग सोशल वर्क भी कर रहे हैं, थोड़ा ट्राई कर रहे हैं कम्युनिटी को बेटर करने का। सो या सॉन्ग्स आर लाइक दैट टू, it's no vulgarity, no nothing but good vibes, positivity and of course inspiration. So yeah, we take inspiration from people like Osho and several others, so it's like that. Right, ji, iske alawa audience se kya kehna chahenge, jis tarah ka response jaise apne kaha ki bahut acha response mil raha hai, aapke sabhi gaane ko impact hai, bahut acha response mila hai, so kya fans ki aur kya kehna chahenge jo follow karte hain? And सबसे पहले तो आई एम सो लकी एंड आई एम सो हैप्पी कि आप सब लोग बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं मुझे। जितने भी मुझे लोग देखते हैं, मेरे फैंस एंड मेरे सपोर्ट, जो मुझे सपोर्ट करते हैं एंड आई थिंक व्हाट इज कॉल्ड दैट, आई एम सो लकी एक्चुअली जो इतना ज़्यादा प्यार मिल रहा है। डे वन से जब से हमने म्यूजिक बॉक्स स्टार्ट किया है और इश्क ना होना था गाना रिलीज़ किया था ऋचा शर्मा जी के साथ में एंड तब से टुडे आज 2 साल हो गए म्यूजिक बॉक्स को इंडस्ट्री में, बहुत सारा प्यार दे रहे हैं लोग एंड थैंक यू सो मच। और ऐसे ही प्यार देते रहिए और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और हम लोग आपको ऐसे ही इंटरटेन करते रहेंगे। थैंक यू, थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट। मैम ऑलरेडी बीइंग एसोसिएटेड विद द प्रोजेक्ट एंड बॉक्स जीनल की, सो आई हैव बीन फॉलोइंग जीनल, शी इज अ इन्फ्लुएंसर एज वेल, शी इज अ एक्टर, सो वी वर लुकिंग इंटेंसिवली because it was our first song, so we wanted to create an impact. So we did auditions and stuff, but hopefully Jinal, we locked Jinal and I really like her work. She's been working in web series and I've seen her FC Fantasy, काफ़ी अच्छा काम किया है। सो या आई मीन इट्स अ कोलेबरेशन एंड शी इज़ अ वेटरन आर्टिस्ट एज वेल, सो आई थॉट इट बी गुड टू कीप अ वेटरन आर्टिस्ट, कीप अ प्रोफेशनल आर्टिस्ट। सो या सो आई तो लव वर्किंग विद देम। सो सॉन्ग आप लोगों को तो पता ही है म्यूजिक बॉक्स पे रिलीज हुआ है, आई होप यू गाइज लव द सॉन्ग एज मच एज वी एंजॉयड वर्किंग ऑन दिस प्रोजेक्ट बिकॉज द मेकिंग वॉज फिनोमिनल। आई रियली लव एवरीथिंग दैट वॉज इन प्लेस, सारी चीज़ें जितनी जैसे होनी थी बिल्कुल वैसे ही हुई है
एंड आई थिंक इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट एक्सपीरियंसेज आई हैव हैड शूटिंग फॉर समथिंग बिकॉज हमने प्रॉपर अलॉटेड टाइम में सारी चीज़ें बराबर से ख़त्म करी. एवरी वन वॉज वेरी कोऑपरेटिव, एवरी वन वॉज काइंड एंड सूरज वॉज फिनोमिनल. How was your experience working with Suraj and Music Box? I enjoyed it. It was, I would say, it was the most harmonious project I would call because itne pyar se sari cheeze hoti gayi. It was just one after the other. Everything was right in place and it was very harmonious overall. And anything you'd like to say to your fans? वेल आई होप आप लोगों ने गाना देखा है एंड अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ गो वॉच दिस सॉन्ग. इट्स ऑन यूट्यूब ऑन म्यूजिक बॉक्स. यू कैन सर्च फॉर ओशो एंड बाई सूरज गौतम बिकॉज आपको बहुत कुछ मिल जाएगा. सो यू विल हैव टू लुक फॉर ओशो बाई सूरज गौतम एंड यू विल फाइंड द वीडियो. गो चेक इट आउट एंड लेट अस नो हाउ यू फाइंड. सूरज जी, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा जीनल के साथ? मेरा एक्सपीरियंस जीनल के साथ तो बहुत ही फिनोमिनल रहा, बट आई वुड लाइक टू टेल अबाउट माई जर्नी एज वेल. सो मैं हैव बीन डायरेक्टिंग म्यूजिक वीडियोज़ बिफोर रैपिंग. सो आई हैव डायरेक्टेड क्वाइट अ फ्यू रैपर्स. आशिक भोपाली, अभी मीका पाजी के साथ गाना आया, उसका किया मैंने. तो आई हैव बीन डायरेक्टिंग रैपर्स फॉर क्वाइट अ वाइल नाउ, 3 years. एंड इन दैट प्रोसेस आई सॉ, बिकॉज आई एम अ सिंगर एज वेल, आई सॉ कि आई कुड डू बेटर देन देम. सो आई स्टार्टेड डायरेक्टिंग माई ओन. ओशो ऑल्सो इज डायरेक्टेड बाई मी ओनली एंड माई ब्रदर. आई हैव अ ब्रदर, ही इज़ ऑल्सो अ डायरेक्टर. सो वी डायरेक्टेड इट टुगेदर, बट ऑफकोर्स इट्स माई विजन, इट वॉज माई विजन. एंड थ्रू आउट माई विजन वे बिन मेकिंग अदर सॉन्ग्स एज वेल. एंड एज ए टोल, थोड़ा सनातन का भी एंगल दे रहा हूँ मैं. कूल लगे, कूल ग्राफ देना चाह रहा हूँ रैप को, हिंदी हिप हॉप को आगे बढ़ाने के लिए. पंजाबी रैप भी हम बना रहे हैं, बट मुझे ऐसा लगता है कि पंजाबी हिप हॉप चल ही रहा है, अब हरियाणवी आ गया है और अब हिंदी हिप हॉप की बारी है. बिकॉज 99% तो लोग हिंदी ही हैं, हिंदू ही हैं और हिंदी में ही बात करते हैं, तो उसका क्यों नहीं आ रहा ऊपर? मेरा ये है, मेरा क्वेश्चन ये है कि हिंदी हिप हॉप क्यों नहीं ऊपर आ रहा? सो वे मेकिंग दैट, वे मेकिंग इट कूल अगेन. ओनली लव सॉन्ग्स शुडंट वर्क, हिप हॉप शुड वर्क एज वेल. सो या, थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट. थैंक यू सो मच. सूरज का कितने एक्साइटमेंट है, गाना देखा आपने, क्या कहना चाहेंगे गाने के बारे में? गाना बहुत ही धमाकेदार था. ओशो, अ वेरी न्यू वर्ड. फर्स्ट ऑफ ऑल, कैन यू प्लीज टेल मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ओशो? सी, दैट्स व्हाई आई मेड द सॉन्ग गाइस. या, एग्जैक्टली, बिकॉज़ ओशो इज, इट्स नॉट अ मीनिंग. ओशो इज अ गाय, इज अ, ही वाज अ सेंट, ऑलराइट? ओके. सो सेल्फ प्रोक्लेम्ड गॉड, दैट्स व्हाट दे से. सो ओशो, ही लिटरली हैड 99 रोल्स रॉयस. इंडियन था वो अपना बंदा और सनातन को नेक्स्ट. उसका अगर आप डिसाइपल हो तो आपको हिंदू नाम रखना पड़ेगा और आपकी जिंदगी बदल रहा है वो. उसके कितने कोट्स हैं आप लोगों ने देखे होंगे सोशल मीडिया पे, और उसके जो कोट्स हैं, आई लव दैट. सो आई वुड, फॉर यू, यू शुड गो थ्रू ओशो नाउ. वेरी लर्नड गाय, सरस्वती थी उसकी जुबान पे ऐसा बोलते. तो वैसा करके आई एम अ फैन ऑफ दैट गाय, सो वी मेड इट. So, but of course, yes, बहुत ही अच्छा है, no doubt. Yes, of course, it's looking very sexy and glamorous too. And you look like a dapper only. And yes, a new word, Osho. I think music industry में एक new word आया, because of प्यार प्रेम नाचा नाची होता रहता है, it's something different. कुछ और पूछना है? मैं पसंद है कि आप इस swag style के लिए जाते हैं, भाई का swag सुनके सकते हैं. नो डाउट, दैट्स व्हाट मैंने बोला कि यू लुक लाइक डैपर इन द सॉन्ग. एंड आपका जो स्टाइल था, स्पेशली द लास्ट वन एंड ऑल द मूव्स, इट लुक्स सो गुड. डर मत, मैं नहीं हूँ इल्यूमिनाटी. अरे फॉर श्योर, फॉर श्योर. मतलब गाना इतना ग्लैमरस हो, इतना न्यू हो. दोनों भाई, ही इज माई ओल्ड फ्रेंड. सो भाई तो हैं, लेकिन ये इसका डायरेक्शन मुझे बहुत पसंद है. और ये तो है ही डांसर एकदम नेक्स्ट लेवल. सो ऑफकोर्स हम लोगों का तो है ही, कोलैबोरेट करना ही है, नो को बनानी है रील्स, वो तो करेंगे हम. अभी परशुराम आ रहा है, अघोरा आ रहा है. अघोरा में वी आर कोलैबोरेटिंग टुगेदर. अघोरा में वी आर मेकिंग फुल ट्रेड लॉक्स और वैसे और वेरी न्यू ट्रेंड के साथ आ रहे हैं सूरज जी. पहले ओशो आया और अभी अगला है अघोरा. So I think something new is cooking up in his mind. Agora ka plan bhi bahut hi new. So I have a full body of songs, music right now, and it's new era hip hop. That's what I call our music. Wow. So बहुत ही मजा आता है ऐसा काम देखकर, जब कुछ new invent हो रहा होता है, new कुछ industry में आता है. चीज new चीज को लोगों adapt करने में वक्त लगता है, but yes, जब उसको adapt लोग कर लेते हैं, but I think उसका फिर कोई competition नहीं होता है. True. Yes, very.
अमेजिंग और बहुत ही अच्छा लगा. रॉकिंग डांसिंग नंबर बहुत क्या आप अपनी ग्लैमरस रील्स बनाएंगी उस पर? क्या ओशो ओशो करेंगी? डेफिनेटली. थैंक यू.